जनरेटर को किया जा रहा है। साथ में वेट आ रहा है। मशीन देखिए, ये सारे पाइप हैं अंडरग्राउंड। इसमें कुछ वॉशरूम का पाइप है, कुछ पानी को ऊपर ले जाने के लिए। एक टैंक है जो इसके अंदर पानी होगा, तो जब कभी इमरजेंसी की सूरत में बिल्डिंग में कोई फायर वगैरह हो जाता है तो इस टैंक की मदद से पानी को ऊपर भेजा जाता है। अभी इसको कवर किया गया है, इसके अंदर पानी है। लेबर इतनी गर्मी में कैसे काम कर रही है।